truly beautiful mind. A truly beautiful mind. It is nothing. It is not written by any person. It is just based on the person Albert Einstein. Okay, so we are going ahead. Huh. Why? Why not? Who do you think of when you hear the word genius? Albert Einstein. Who is a genius? What qualities do you think a genius has? Genius are smart. Hmm? They are educated. They are talented. They creative writer. Okay, so in genius there are main multiple of things which comes. Okay, so we shall now read a young German civil servant who took the world by storm about 100 years ago. In the summer of 1905, the 26-year-old published in Quick Precision four groundbreaking papers about light, the motion of the particles, the electrodynamics of moving bodies, and energy. His work took up only a few pages in scientific journals, but changed forever our understanding and space, time, and entire cosmos, and transformed the name Einstein into a synonym for genius. 50 years after his death, Albert Einstein's genius still reigns. Okay, some people now also think that Albert Einstein is now also living. Okay, because there are so many of photos which is real, and the person when used to see that photo, they think that this person is near to me. He is standing and seeing to me like that. So that's the reason that the people used to say that आज भी रानी लक्ष्मीबाई जिंदा है, आज भी अल्बर्ट आइंस्टाइन जिंदा है, ऐसे लोग ऐसे कहते हैं. Albert Einstein was born on 14 March 1879. ये क्वेश्चन जरूर आ सकता है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन कब जन्म लिया था. Okay, तो in the German city of Alam, कहाँ तो जर्मन सिटी वाले जगह पे जन्म लिया था. फिर without any indication that he was destined for greatness. किसी को नहीं पता रहता है कि आगे आने वाले टाइम में वो बहुत अच्छा आदमी बनेगा. ठीक है, तो on the contrary, his mother thought Albert Einstein was a freak. अब जब वो जन्म लिया था, छोटा था, तो उसकी माँ को क्या लगता था कि ना फ्रीक है. फ्रीक इसलिए वो कहती थी क्योंकि उसका हेड बहुत बड़ा था. हाँ, और फ्रीक का मतलब यहाँ पे ये कह रहे हैं ये लोग कि a word a word
disappropriately to talk about a person who is usual and does not behave, look, or think like others. At the age of 2.5 years, Einstein still was not talking. उस समय भी वो बातें नहीं कर रहा था, जबकि उस समय से बच्चे बातें करना शुरू कर देते हैं। फिर when he finally did learn to speak, he uttered something twice. जब वो उसे याद हुआ कि बोलना है, तब जाके उसने जब बोला तो उसने हर चीज दो बार बोलने की। जैसे उसे मम्मी को अगर कुछ बोलना है कि मम्मी से कलर मांगना है, तो बोलेगा क्या, मम्मी कलर दे दो, फिर बोलेगा मम्मी कलर दे दो, ऐसे। Einstein did not know what to do with other children, and his playmates called him brother boring. आइंस्टाइन को नहीं मालूम था कि दूसरे बच्चों के साथ क्या करना चाहिए, और उसके प्लेनमेट्स कहते थे कि ये ब्रदर बोर्डिंग है। वो क्या करते थे कि पढ़ाई के लेकर के बारे में ही हमेशा बात करते थे। अब कोई इंसान चिढ़ जाएगा कि ये हर हमेशा पढ़ाई की क्यों बात करते हैं। ऐसा होता है, हर जगह होता है, हर कंट्री में बच्चा ऐसे ही है। So the youngster played by himself. Okay. Otto Neuweyer, the historian of ancient mathematics, told the story about the boy Einstein that he characterized as a legend, but that seems fairly authentic. As he was a late talker, his parents were worried. At last, at the supper table one night, he broke his silence to say, "The soup is too hot." Greatly relieved, his parents asked why he had never said a word before. Albert replied, "Because up to now, when everything was in order, हर चीज अच्छी तरह से था, इसलिए मैं कुछ नहीं बोल रहा था." उसके पेरेंट्स का जब वो ये देखा कि सूप बहुत गर्म है, तब उसने बोला कि the soup is too hot, means very hot. तो उसके पेरेंट्स का कहना था कि तुम इससे पहले क्यों नहीं एक भी वर्ड क्यों नहीं बोलते थे। तब उसने कहा क्योंकि सब कुछ ऑर्डर में रहता था, इसलिए मैं नहीं बोलता था। He especially loved mechanical toys. Looking at his newborn sister, Naja, he is said to have said, "Fine, but where are her wheels?" ठीक है, लेकिन उसके व्हील्स कहाँ हैं? A headmaster once told his father that what Einstein chose as a profession would not matter because he will never make a success at anything. अब देखो, हेडमास्टर का कहना था वो कुछ भी प्रोफेशन चूज कर ले, वो किसी भी चीज में सक्सेस नहीं कर सकते। क्यों? कारण ये था क्योंकि वो स्कूल के रेजिमेंटेशन से हेट करते थे। वो देखते थे कि हर हमेशा असेंबली के लिए बुला दिया जाता है। अब सोचो, असेंबली में बुला देते हैं, ये लोग प्रेयर कितने देर में कर लेते हैं? 10 मिनट में कर लेते हैं। पेरेंट्स का कहना होता है
कि असेंबली हो रहा है, अच्छा है, लेकिन उन्हें नहीं मालूम कि प्रेयर हो जाती है 10 मिनट में और फिर उसके बाद पूरा वो लोग अपना टॉक शो, डांस, म्यूजिक, वही सब चीज हमें दिखाते रहते हैं और उससे हमारा होता है टाइम बर्बाद। 10 मिनट के प्रेयर के लिए क्या हमारे क्लास में वो प्रेयर नहीं हो सकती है? डीएवी यही सिस्टम करता है कि क्लास में ही हमेशा प्रेयर करा देते हैं। रेयान में क्या हो रहा है, कभी कभी ये लोग स्पेशल प्रेयर कराएंगे और 2-3 पीरियड मिस हो जाएगा। ठीक है, वो ये भी देखते थे कि क्लासरूम जो है वो मतलब क्लासरूम में ये लोग बैठा के पढ़ाते रहते हैं। इंडिया में पहले क्या होता था ना, क्लासरूम नहीं बना करके पढ़ाया जाता था, उन्हें बाहर बैठा करके पढ़ाया जाता था और वो वही चाहते थे कि बाहर बैठाया जाए, कुछ एक्सपेरिमेंट्स के मदद से हो, लेकिन उस समय उनके समय में नहीं होता था। आपको ये भी मालूम होगा, स्टैंडर्डीज, अटेंशन, ये सब चीज के भी वो खिलाफ थे। ठीक है, तो यही सब चीज रीजन थे जो हेड मास्टर कहते थे वो कुछ भी कर ले, वो कभी भी सक्सेस नहीं प्राप्त कर पाएगा। लेकिन क्या हुआ, सक्सेस प्राप्त किया ना वो आदमी। हाँ, तो बिना सोचे समझे कुछ भी नहीं कह देना चाहिए लोगों को। Einstein began learning to play the violin at the age of 6 years. जब 6 साल के थे तब उन्होंने वायोलिन बजाना शुरू कर दी थी। ठीक है, क्यों? तो मदर चाहती थी कि वो करे और वो गिफ्ट बने कि amateur violinist. Okay, maintain this skill throughout his life. मतलब उसने ये अपना स्किल पूरा जिंदगी भर रखा। amateur means कि doing something personal, environment। क्या हो रहा है भाई? ठीक है, तो amateur means doing something for personal enjoyment rather than as a profession. Okay, but Albert Einstein was not a bad people. वो कोई गंदा बच्चा नहीं था। He went to high school in Munich. वो गया हाई स्कूल म्यूनिक में। म्यूनिक का एक हाई स्कूल था, वहां जाके वो गया और फिर जहाँ पे आइंस्टाइन के फैमिली मूव हुए थे 15 मंथ के बाद और उसने स्कोर किया था बहुत अच्छा मार्क्स हर सब्जेक्ट में। फिर आइंस्टाइन ने, यहाँ पे दिख रहा है आपको, आइंस्टाइन हेटेड दी स्कूल्स रेजिमेंटेशन and often clashed with his teacher. वो आर्ग्यू भी कर लेते थे टीचर्स से। एट द एज ऑफ 15 साल के जब थे तब आइंस्टाइन ने सोचा कि वो स्टिफ्ड हो गया। स्टिफ्ड मीन्स सफोकेटेड, वो वहाँ पे अब सफोकेशन से लग रही है। अब आपको मैं एक बात बताऊं, ये लोग क्या कहते हैं, असेंबली के लिए बुलाते हैं, पूरे क्लास को उस समय बुला देते होंगे तो पूरी गर्मी होती होगी। अब गर्मी की वजह से उन्होंने बोला है कि वो स्टिफ्ड, उन्हें वैसा वहां पे लग रहा था, इसीलिए वहां पे वो असेंबली के लिए वो खिलाफ थे।
क्लास में आपने देखा होगा चार ठो फैन रहती है और चार ठो फैन जिस बच्चे के ऊपर होगी ना, जिस बच्चे के नीचे होगी ना, उसी को अच्छी तरह की हवा मिल पाती है, नहीं तो और सबको कोई ढंग की हवा नहीं मिलती है। समझ में आ रही है? और ऐसा हर स्कूल में किया हुआ है, डीएवी में भी, रेयान में भी, और जगह यही कहानी है। अब उन्होंने सोचा है कि उन्हें ये स्कूल छोड़ देना चाहिए अच्छे के लिए। अब पहले मतलब द प्रीवियस ईयर मतलब पिछले साल Almon's पेरेंट्स had moved to मिलान। पिछले ही ईयर मिलान को वो लोग शिफ्ट हो गए थे और फिर उन्होंने अपने बच्चे को वहीं पे छोड़ दिया था अपने रिलेटिव्स के साथ। तब आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड डिस्कशन, पूरा मतलब डिस्कशन हो जाने के बाद, आइंस्टाइन got his wish to continue his education in German speaking Switzerland in a city। जर्मन के स्पीकिंग स्विट्जरलैंड में जा करके उन्हें बाद में मौका मिला अपना आगे की पढ़ाई शुरू करने के लिए, which was more liberal than Munich, मतलब willing to understand and respect others' opinion। वहाँ पे सबके सोच को रिस्पेक्ट देते थे जर्मन में। अब Einstein was highly gifted in mathematics and interested in physics, and after finishing school he decided to study at a university in Zurich। जब उन्होंने अपनी 11th-12th मतलब 10 और 12th कर ली, तब उन्होंने सोचा कि अब जो उन्हें करनी है कॉलेज की पढ़ाई वो यूनिवर्सिटी इन ज्यूरिक से करें। अब लेकिन साइंस was not the only thing that appealed to the dashing young man with the walrus mustache। जिनके पास पूरी मूछें होती है ना, उन्हें कोई ऐसा अपील्ड नहीं है कि वो साइंस ले। अरे ये क्या हो रहा है? क्या है इसमें? आप ये जगह आप देख ही रहे होंगे, ये जो मोचे हैं, ठीक है? क्या हो रहा है? हो गई? जब वो 21 ईयर्स के थे तो ऐसे लगते थे, और जब वो बूढ़े हो गए तो ऐसे दिखते थे। ठीक है? टाइम टू टाइम लोगों के चेहरे चेंज होते रहते हैं। अभी लोग 13 ईयर्स 14 ईयर्स में अलग ही दिखते हैं, और जैसे ही हो जाएंगे 25 ईयर्स के उस समय कुछ अलग ही चेहरा दिखेगा। टाइम टू टाइम चेहरा चेंज होते रहता है। He also felt a special interest in philosophy। उन्हें एक मतलब एक बच्चे में मतलब इंटरेस्ट था, वो थी मेलेवा मैरिक, क्योंकि वो क्लेवर भी थी, मतलब चालाक भी थी, और उनका भी यही सोचना था, मतलब जो
आइंस्टाइन सोचते थे ना, वही मेलेवा मैरिक भी सोचती थी, सुनती नहीं सोचती थी. This young sir had come to Switzerland because the university in Zurich was one of the few in Europe where women could get degrees. यूरोप में लड़कियों को डिग्रीज मिलती थी. Einstein saw in her an ally against Philistines. Philistines means वही क्या होता है ये. ठीक है, यही है फिलिस्टाइन का. Those people in his family and at the university with whom he was constantly at odds. The couple fell in love. दोनों प्यार में आ गए. ठीक है. They later survive in which they put their affection into words, mixing signs with tenderness. Wrote Einstein, how happy and proud I shall be when we both have brought our work on relativity to a victorious conclusion. In 19 yeah, he was 21 years. Okay. So Albert Einstein was a university has been got a university graduate and he was unemployed. He worked as a teaching assistant, gave private lessons, and finally secured a job in 1902 as a technical expert in the patent office of Bern. 1902 में उन्हें टेक्निकल एक्सपर्ट में से पेटेंट ऑफिस इन बर्न में उन्हें मिल गया. ठीक है. While he was supposed to be assessing other people's inventions, Einstein was actually developing his own ideas in secret. He is said to have jokingly called his desk drawer at work the Bureau of Theoretical Physics. वो अपने डेस्क को कहते थे ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स. क्यों? क्योंकि वो अपने डेस्क में ही सारे रिसर्चिंग जो किए रहते थे वो सारा पेपर वो अपना उसी में रखे थे, इसीलिए ब्यूरो ऑफ थ्योरेटिकल फिजिक्स कहते थे. और ये क्वेश्चन आता है चाहे कहीं भी चले जाओ, ये आएगा ही आएगा. One of the famous papers of 1905 was Einstein's special theory of relativity, according to which time accurate clocks will not continue to show the same accurate clocks. मतलब Indian two perfectly accurate clocks will not continue to show the same time if they come together again after a journey. If one of them has been moving very fast relative to the other, from this followed the world's most
famous formula which describes the relationship between energy and mass E is equal to mc स्क्वायर. उनका कहना है ये कि जब आप 2 मिनट एक अच्छे लड़के के साथ बैठते हो तो आपको लगता है 2 घंटे आप बैठते हो ना तो लगता है आपको 2 मिनट बैठे हो, लेकिन जब आप एक गरम जगह पे बैठोगे 2 ही मिनट के लिए आपको लग जाएगा 2 घंटा, और यही रियलिटी है. While Einstein was solving the most difficult problems in physics, his private life was unrelieving, means starting to fail. Okay, starting to fail. कहाँ थे भाई? Unrelating. अच्छा, Albert had wanted to marry Maleva right after finishing his studies. पढ़ाई खत्म हो जाने के बाद उसने चाहा कि मेलेवा से शादी करने का, लेकिन उसकी मम्मी ने बोला वो अगेंस्ट हो गई थी. तो उसने सोचा कि मेलेवा उससे 3 years बड़ी है, तो उसके बेटे से, तो इसलिए वो मना कर रही थी. तो she was also bothered by Maleva's intelligence. ठीक है, वो उसके चालाकी से भी ये थी. she is a book like you. वो बुक है तुम्हारी तरह. ठीक है, मदन ने बोला. आइंस्टाइन पुट द वेडिंग ऑफ. उसने शादी को मना कर दिया कि ठीक है मुझे नहीं करना. ऐसे होता है. The pair finally married in January 1903. 1903 को जनवरी को ये लोग शादी कर लिए. फिर उसके बाद 2 बच्चे हुए, मतलब लड़के ही हुए. फिर कुछ सालों बाद मैरिज में फॉल्टर हो गई, मतलब वीक हो गया रिश्ता. तो फिर क्योंकि मेलेवा ने अपना इंटेलेक्चुअल एम्बिशन छोड़ दिया, वो बन गई अनहैप्पी हाउसवाइफ. फिर इसी चीज के लिए वो बोले कि तुमने क्यों छोड़ा वगैरह वगैरह, ऐसे मतलब होने लगा दोनों में फाइटिंग. कॉन्स्टेंटली हर हमेशा फाइट होती रहती. तो उन्होंने 1919 में ही उन लोगों ने डिवोर्स ले लिया. और वहाँ का सिस्टम ये होता है कि अगर कोई इंसान डिवोर्स ले ले तो उन्हें अपने कजन सिस्टर से ही शादी करनी पड़ती, जिनसे कि उन्होंने उस समय की एल्सा. और जो कि बहुत ही गलत तरीका है. Einstein's new personal chapter coincided with his rise to world fame in 1915. He had published his general theory of relativity. 1915 को जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किया था, जो कि प्रोवाइड करते एक नया interpretation of gravity. An eclipse of the sun in 1919 brought proof that it was accurate.
Einstein had correctly calculated in advance the extent to which the light from fixed stars would be deflected. Deflected means change direction because it hit something. Through the sun's gravitation field. The newspaper prolonged his work as a scientific revolution. न्यूज़पेपर ने ये कह दिया कि ये साइंटिफिक रिवॉल्यूशन हो रही है, ठीक है। तो आइंस्टाइन रिसीव्ड द नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स। फिजिक्स में उन्हें नोबेल प्राइज मिला 1921 में, ठीक है। और हेडमास्टर ने क्या कहा था कि वो किसी चीज में सक्सेस नहीं हो सकता, लोगों का सोचना ही गलत होता है, लोग अपने आप को नहीं देखते हैं, केवल दूसरों को देखते हैं। He was showered with honors and invitations from all over the world and lauded by the press. When the Nazis came to power in Germany in 1933, जब नाजीज पावर में आए जर्मनी में 1933 में, तब आइंस्टाइन ने immigrated to the USA. 5 years के बाद जब डिस्कवरी हुई न्यूक्लियर फिजन की बर्लिन में, तो अमेरिकन फिजिसिस्ट ने in an uproar means very upset, बहुत ही अपसेट में हो गए थे अमेरिकन फिजिसिस्ट। Many of them had fled from fascism just as Einstein had, and now they were afraid the Nazis could build and use an atomic bomb. वो न्यूक्लियर बम फेंकेंगे और नाजीज क्या करेंगे, एटॉमिक बॉम्ब बना करके फेंक देंगे। समझ में आया? अगर जर्मनी फेंकेगा किसी और देश पे और उस देश ने उन पे कुछ किया नहीं है, तब वो देश तो होगा ही खिलाफ में। And the urging of a college, Einstein wrote a letter to the American President Franklin D. Roosevelt. Franklin D. Roosevelt को 2 अगस्त 1939 को उन्होंने एक लेटर लिखा कि उन्होंने वार्न किया कि a single bomb of this type exploded in a port mighty very well destroy the whole port together with some of the surrounding territory. Okay. ऐसा उन्होंने वार्न किया था उस लेटर में। His words did not fail to have an effect. America developed the atomic bomb in a secret project of their own and dropped it on the Japanese city of Hiroshima and Nagasaki in August 1945. समझ में आया? लोगों को साइंटिस्ट की बातों पे कभी सुनना नहीं होता है, अपने मन का काम करना होता है। दुनिया बर्बाद होती है तब जाके समझ में आता है।
Einstein was deeply shaken by the extent of the destruction. ये सब चीज कांड होकर के वो एकदम ही टेंशन में आ गया. तब उन्होंने यूनाइटेड नेशंस को एक लेटर लिखा ताकि वर्ल्ड की एक गवर्नमेंट बने, दुनिया की गवर्नमेंट बने, ताकि हर जगह पीस हो और कोई इस तरह का वार वगैरह सब होए ना, कोई भी मरे ना, क्योंकि वार होता है देश के लोगों पे दिक्कतें आती हैं, क्योंकि वार ना 1 साल का नहीं होता है, 10-20 सालों के होते हैं. ठीक है, और ठंडियों में तो इंसान झेल भी नहीं पाता ये वार को.